Hello dear students, let's continue our chapter 6 explanation. Open page number 53. We have learned about the nest. Okay, today we'll learn about nest of different birds. Different birds के nest कैसे होते हैं. First one, nest of a weaver bird. Okay, a weaver bird makes its nest on the branch of a tree. ठीक है, इट वीव्स इट्स नेस्ट, सिलती है वो नेस्ट को विद ड्राई ग्रास और ड्राई लीव्स. ओके, सो इट वीव्स इट्स नेस्ट हैंग्स फ्रॉम द ब्रांच ऑफ द ट्री एंड डज नॉट फॉल ऑफ. एट द बॉटम देर इज़ एन ओपनिंग, एक टनल लाइक होता है, एक ओपनिंग होता है थ्रू विच द वर्ड एंटर्स इन टू द नेस्ट. एक गेट टाइप होता है उसका. ठीक है, टेलर बर्ड, नेस्ट ऑफ अ टेलर बर्ड. So tailor bird uses its beak as a needle and sews two leaves together to make its nest. ठीक है, वो अपनी बीक का यूज़ कर कर एक नीडल की तरह सीव करती है, सिलती है नेस्ट को. ठीक है, इट यूजेस फाइबर्स टू सीव द लीव्स, वूल, स्ट्रॉ, कॉटन. ओके, वूल, फाइन ग्रास, हेयर, कॉटन, these are used by the tailor birds. It's used the leaves perfectly like a tailor. So that's why it's given tailor bird. Now woodpecker nest कैसा होता है? It makes a nest like a tree trunk. It pecks a big hole in the tree trunk with its beak. अपनी beak से एक बड़ा सा hole बना लेती है. To make the nest cozy, it puts some pieces of wood inside its nest. Okay, उनका जो ट्री के अंदर एक होल बनाकर अपना नेस्ट बनाती है वुडपेकर अपनी बीक के थ्रू. द नेस्ट ऑफ एन ईगल और अ वुल्चर. एन ईगल और अ वुल्चर मेक्स इट्स नेस्ट ऑन द अपर मोस्ट ब्रांच ऑफ अ ट्री. सबसे अपर मोस्ट ब्रांच पे बनाती है. इट यूजेज ड्राई स्टिक्स टू मेक्स इट्स नेस्ट. ड्राई स्टिक यूज़ करके अपना नेस्ट बनाती है. देन द नेस्ट ऑफ अ पेंगुइन. पेंगुइन ऑल्सो मेक्स इट्स नेस्ट ऑन द ग्राउंड. ग्राउंड में बनाती है. इट वॉक्स माइल्स अवे फ्रॉम द ओशन टू मेक्स इट्स नेस्ट एंड ले एग्स. बहुत दूर चल के वो अपना नेस्ट बनाती है एंड ले देयर एग्स. ओके, देन नेस्ट ऑफ पिजन्स एंड स्पैरोज. अ स्पैरो और अ pigeon makes its nest in houses or branches of tree. It uses, these birds sometimes make their nest inside houses, especially those which are vacant, जो खाली होते हैं houses, उसमें बना लेती है. Then these birds, they make their nest using dry grass, sticks, leaves, straw to make its nest. Then nest of a plover bird. Plover bird makes its nest on the ground. Ground पे बनाती है. It selects a small hole digging on the ground. Okay, एक small hole ground में बना लेती है और अपना nest तैयार कर लेती है plover bird.